वेलकम बैक फ्रेंड्स, मैं हूं आपका टेक्निकल होस्ट पारस दिमान और आप देख रहे हैं मेरा चैनल फ्यूचरिज्म। आज की इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं साउंड प्रॉब्लम इन रेडमी ईयरबड्स। जैसे कि आप देख सकते हैं मेरे पास अवेलेबल है रेडमी के ईयरबड्स। जितने भी ट्रूली वायरलेस हेडसेट या फिर ईयरबड्स होते हैं उसमें एक ना एक बार तो साउंड ब्रेकिंग की प्रॉब्लम या फिर इशू होता है। अगर आप भी इस इशू को फेस कर रहे हैं तो इस वीडियो को लास्ट तक देखें। सो लेट्स रोल द इंट्रो। पहले आपको रेडमी ईयरबड्स को उसके केस में से निकाल लेना है। उसके बाद आपको सिंपली इनको पावर ऑफ कर लेना है। पावर ऑफ करने के लिए आपको इसके मल्टी फंक्शन की को 4 to 5 सेकंड तक प्रेस करके रखना है जब तक आपको रेड कलर का इंडिकेटर ना दिख जाए। स्टेप में आपको इसके मल्टी फंक्शन बटन को 10 to 15 सेकंड तक प्रेस करके रखना है जब तक कि व्हाइट और रेड कलर कॉम्बिनेशन का इंडिकेटर 3 टाइम्स इस पे ब्लिंक ना हो। ये ब्लिंक 2 टाइम्स होना चाहिए, इसलिए इसको करते हैं 15 सेकंड तक प्रेस। उसके बाद आपको इसको रिलीज कर देना है। ब्लिंक होने के बाद गाइस वापस आपको ईयरबड्स को इसके केस में रख देना है। उसके बाद इसे आपको जाना अपने फोन की ब्लूटूथ की सेटिंग पे और अपने ब्लूटूथ को ऑन कर लेना है। उसके बाद आपको ईयरबड्स को अनपेयर कर देना है। पेयर होने के बाद आपको सिंपली अपने रेडमी के ईयरबड्स को उसके केस में से निकालना है और उन दोनों को पावर ऑन कर लेना है। पावर होने के बाद आपको सिंपली अपनी लिस्ट को रिफ्रेश कर लेना है और यहाँ पर रेडमी ईयरबड्स एस के साथ कनेक्ट कर लेना है। ईयरबड्स हो चुके हैं रीसेट। अब आपको कोई भी इसमें साउंड ब्रेकिंग या फिर डिस्टॉर्टिंग वॉइस देखने को नहीं मिलेगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो CLSS करें, मींस कमेंट, लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब। ऐसी मोर टेक्निकल रिलेटेड वीडियो के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आज तक